नमस्कार ओडिशा बंगोपसागर सृष्टि होइतिबा लघुचाप प्रभाव में आपण मैंने देखा पाउथे गतकाली अपराह संध्या पाखर लगाण वर्षा प्रबल वर्षा लगिक रही किछि जिला मानक हेवी रेनफॉल प्रबल वर्षा आउ किछि जिला मानक वेरी हेवी रेनफॉल अति प्रबल वर्षा देखा मिलूँ एबे भी नॉर्थ ओडिशा किछि जिला ता सहित नॉर्थ कोस्टल ओडिशा किछि जिला ता सहित संपूर्ण कोस्टल डिस्ट्रिक्ट मानक लगाण वर्षा लगिक रही आज वर्षार परिमाण आहरी खूब अधिक मात्रा बढ़ आसंता 2 दिन पर्यंत प्रबल वर्षा लगिक रही 2 दिन पर वर्षा कमिब ना 2 दिन पर वर्षा आहरी बढ़ कहीं ना ये जो लघुचाप सृष्टि होती ए लघुचाप दुर्बल न होणु आउ एक लघुचाप सृष्टि हम बंगोपसागर जहाँकि बड़ भयंकर लघुचाप हो पारे कारण कौन ना से लघुचापटी अधिक घनीभूत होगी एक डिप्रेशन बा अवपात किंबा डीप डिप्रेशन बा गभीर अवपात को जाइपरे बोली विभिन्न इंटरनेशनल वेदर फोरकास्ट मॉडल मान सहित आम आईएमडी बा भारतीय पाणीपाग विज्ञान केन्द्र और आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र भुवनेश्वर तरफ सूचना आसूची कन्फर्म आईएमडी कर सारे कि ये सृष्टि होती जो लघुचाप ताहा एत घनीभूत हम ना आसंता 2 दिन प्रबल अति प्रबल वर्षा कर जाना कौ जिला मानक केते प्रबल वर्षा कर किंतु परे परे जो लघुचाप क्षेत्र सृष्टि हो 25 राति 26 सकाळ बेलू ताहा भीषण वर्षा ता सहित पवन बेग खूब अधिक मात्रा बढ़ेब ता सहित समुद्र उच्च लहड़ी आसीपे कहीं ए सब को जानापी निश्चित भिडियो को शेष जाए देखा सहित एवं ही मन कर भिडियो को समस्त गोटे गोटे लाइक कर दिंतु नुआ कर चैनल आसते चैनल सब्सक्राइब करके पाखर आसुवा घंटी ऑल करूँ ये आगक संभावना थी लघुचाप वर्षा बन्या बड़ बात्यार संभावना आपण जिला मानक आपण एरिया मानक केते रहिबो आ बात्या जदि सृष्टि हुए ताले केते प्रभाव विस्तार करि पारे ए सबुर सबुठ फास्ट और सठिक अपडेट आपण पाखे पहुँची डेरी नक आरंभ करवा कौन आपण मैंने समस्त जमी देखा पाउथे बंगोपसागर स्पेशली उत्तर अंडमान सागर निकटस्थ म्यांमार उपकूल बंगोपसागर सृष्टि होता लघुचाप प्रभाव में तुहा वर्षा लगिक रही आज भी वर्षा पड़ुची आसंता काली भी वर्षा पड़ो परे परे वर्षा कमिब ना वर्षा बढ़ ए लघुचाप तो दुर्बल हम किंतु वर्षा कहीं बढ़ ना आउ एक लघुचाप सृष्टि होची ताहा अधिक घनीभूत हम कहीं ना यही लघुचाप सहित एडजनिंग आउ एक साइक्लोनिक सर्कुलेशन आउ एक घूर्णिबलय वायुमंडल पाखापाखि 7 किलोमीटर 6.8 किलोमीटर पर्यंत व्यापी ताहा घनीभूत हो 25 राति 26 बेलू लघुचाप रूप नब लघुचापटी अधिक घनीभूत होगी सुदृश लघुचाप को 26 राति सुधा जीव 27 बेलू ताहा एक डिप्रेशन अवपात रूप नहीं हुए तो 27 राति बेलू ताहा एक डीप डिप्रेशन गभीर अवपात को जीव गभीर अवपात माने है बात्यार पूर्वावस्था ताने बात्या आरंभ है माने पवन बेग 80-90 किलोमीटर बढ़ गस्टिंग विंड 100-120 किलोमीटर पर्यंत जीव तो डीप डिप्रेशन माने बात्यार पूर्वावस्था पाखापाखि पवन बेग 60-70 किलोमीटर गस्टिंग विंड 80-90 किलोमीटर पर्यंत जाइपे ताने भीषण वर्षा सहित पवन तांडव देखा मिल पाए स्पेशली दक्षिण ओडिशा जिला मानक कौ जिला मानक तो जाना कि पूर्व जाणिक रखु यही लघुचाप जो सृष्टि होती यार प्रभाव में सुंदरगढ़ केन्दुझर मयूरभंज बालेश्वर ये 4टी जिला मानक प्रबल अति प्रबल वर्षा लगिक रही आसंता 2 दिन पर्यंत ता सहित भद्रक किसी एरिया केन्द्रापड़ा जाजपुर जगतसिंहपुर कटक खोर्धा पर्यंत विभिन्न जिला मानक वर्षा लगिक रहित अनुगुल ढेंकानाल सहित आपणकर पुरी नयागढ़ कंधमाल कोरापुट मालकानगिरी नवरंगपुर रायगड़ा गजपति गंजाम सहित बौद्ध बलांगीर सोनपुर संबलपुर बरगढ़ देवगढ़ झारसुगुड़ा नुआपड़ा ए सब जिला मानक भल वर्षा रेकर्ड होबार यथेष्ट अधिक मात्रा संभावना रही एबे जीवा परवर्ती लघुचाप को कारण से लघुचापटी भारी इंपोर्टाट एइथिपाई कि ताहा बात्या आड़क मध्य पेली जाई पारे ठीक अच्छी तो तेणुक से जो लघुचाप सृष्टि हम से लघुचाप जिते घनीभूत हम जाणिकी रखिता 28 बेलू एक डीप डिप्रेशन रूप नहीं जाइथिबो किंतु 28 बेलू ही लैंडफॉल करिजिबो आपणकर दक्षिण ओडिशा उपकूल आपणकर दक्षिण ओडिशा उपकूल एवं निकटस्थ उत्तर आंध्र प्रदेश उपकूल देकी ताहा गति करिवो ता माने लैंडफॉल करिवो स्थलभाग अतिक्रम करिवो जोथि पई कि कोन हबो ना दक्षिण ओडिशार अधिकांश जिला माने करे प्रबल रु अति प्रबल वर्षा स्थाने स्थाने अत्यंत प्रबल वर्षा ता माने एक्सट्रीमली हेवी रेनफॉल मुसलधार वर्षा मध्ये पड़िबो जिला गुडक जानि के रखंतु आपणकर गजपति गंजाम रायगड़ा कंधमाल कोरापुट मालकानगिरी नवरंगपुर सहित आपणकर खोर्धा पुरी पर्यंत विभिन्न जिला मानक ढो ढो प्रबल वर्षा ढाल विभिन्न एरिया मानक लैंडस्लाइड हो पारे पहाड़ धसी पारे माटी अतटा खसी पारे ता सहित पोल दुर्बल पोल भासी पारे संपूर्ण मात्रा कच्चा रास्ता माटी रास्ता धोईज पवन बेग 60-70 किलोमीटर बेगर बहिब गस्टिंग विंड झटका पवन बेग 70-80 किलोमीटर पर्यंत रही पारे ता सहित बहु तांडव वर्षा पवन तांडव देखा मिल पारे समुद्र उच्च लहड़ी स्थलभाग आड़ को किसी मात्रा माड़ी आसब आदि बात्या रूप निए ताहारे तो आहरी भयंकर अवस्था करेब किंतु बात्या रूप नब कि ना ताहा आसंता 24 घंटा मध्य जना पड़ जिते बड़े क्लीयर इमेजेस आसो सैटेलाइट माध्यम से भिडियो अपलोड करदेवी आपण पाखे तुरंत जाकि पहुँचीज कि सही लघुचापटी बात्या को जीव कि नहीं जदि बात्या को जाए ताले आम ओडिशार कौ जिला मानक कौ एरिया मानक केते तांडव विस्तार कर परवर्ती भिडियो जनईदेवी आपण पाखे भिडियो पहुँचब केमिति एवं ही भिडियो तक देखुवा बेले भिडियो तले सब्सक्राइब बटन को
ଅନ୍ କରିଦିଅନ୍ତୁ। ତା ସହିତ ବେଲ୍ ଆଇକନ୍କୁ ମଧ୍ୟ ଅନ୍ କରନ୍ତୁ, ଯାହାଦ୍ୱାରା ସେ ଭିଡ଼ିଓ ମଧ୍ୟ ତୁରନ୍ତ ଆପଣମାନଙ୍କ ପାଖରେ ପହଞ୍ଚିଯିବ। ଆପଣ ତାକୁ ଦେଖିକି ସତର୍କ ସଚେତନ ମଧ୍ୟ ହୋଇପାରିବେ। ଭିଡ଼ିଓ ଭଲ ଲାଗିଥିଲେ ବହୁ ମାତ୍ରାରେ ସମସ୍ତଙ୍କ ପାଖକୁ ସେୟାର କରନ୍ତୁ। ପର୍ଟିକୁଲାରଲି 2-3ଟି ବଡ଼ ଲଘୁଚାପ ସହିତ ବଡ଼ ବାତ୍ୟା ଆଶଙ୍କା ପାଇଁ ସମସ୍ତଙ୍କୁ ନିଶ୍ଚିତ ସଚେତନ କରିବା ସହିତ ଛୋଟିଆ ଲାଇକ୍ ଭିଡ଼ିଓ ଦେବା ପାଇଁ ଭୁଲିବେନି। ଜୟ ଜଗନ୍ନାଥ, ବନ୍ଦେ ମାତରମ୍।